Radhe Radhe everyone, welcome to my channel. Today we will discuss on the topic of phonic sounds of alphabets. A की कई sounds होती हैं. We will discuss here. A apple. A की sound दे रहा है man. A jar fan. O की sound क्या आ रही है इसमें? A की साउंड दे रहा है अ बॉल ओपन. अ बॉल ओपन. बेसिक क्या है? ए एप्पल. ए एप्पल. बी बॉल. बी बॉल. सी केक. सी केक. सी सर्कस. सी सर्कस. डी डॉग. डी डॉग. ई भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे. ई ए की साउंड देता है समटाइम्स बैट. डेन. ई की साउंड दे रहा है बीट. स्लीप. अ की साउंड दे रहा है फादर. अनदर. अनदर. नाउ एफ फैन. एफ फैन. जी जो है वो ज की साउंड भी देता है और ग की साउंड भी देता है. लाइक जी जो ज की साउंड आ रही है मैजिक. मैजिक में ये ज की साउंड दे रहा है. मार्जिन. इंजन. ग की साउंड तो हमें सभी को पता है जिग ग्रेप्स. जिग ग्रेप्स. एच हैट. एच हैट. आइसक्रीम. आइसक्रीम. लेकिन ये अ और ई की साउंड भी देता है. लेट्स सी हियर. अ फर्स्ट. अ की साउंड दे रहा है शर्ट. आई की साउंड आती है जब आई तो हमें पता ही है आइसक्रीम. हायर. एक्सपायर. ई की साउंड दे रहा है स्लिप. ब्रिक. स्लिप. ई की साउंड आ रही है ब्रिक. नेक्स्ट आइसक्रीम. जेज जग. जेज जग. केक काइट. केक काइट. एल लॉइन. एल लॉइन. एम मैंगो. एम मैंगो. एन नेस्ट. एन नेस्ट. ओ की भी कई साउंड्स आती हैं. लेट्स डिस्कस हियर. ओ डॉग. ओ की साउंड आ रही है आ की डॉग. मॉप. ओ की साउंड आ रही है मोड. ओनली. ओ ओनली. जब भी डबल ओ यूज़ किया जाता है वहाँ पे ओ की साउंड क्या आ जाती है ऊ. गुड. शूट. ऊ गुड शूट. नेक्स्ट पीपर पैरेट. पीपर पैरेट. क्यू. क्यू की भी टू साउंड्स आती हैं. क्यू क्व क्वीन. क्यू क्व क्वीन. क्यू क्वेश्चन. क्यू क क्वेश्चन. आर रोज. आर रोज. एस सन. एस सन. एस श्योर. एस श्योर. ज की साउंड देते हैं जब हम लास्ट में एस लगाते हैं तब इसकी साउंड चेंज हो जाती है. लाइक ड्राइव्स. रन्स. बॉयज. ज की साउंड आ जाती है. टीटर टाइगर. टीटर टाइगर. यू अगेन इट्स अ वोवल. जो वोवल्स हैं उसकी बहुत सारी साउंड्स होती हैं और उनसे कई वर्ड्स बनते हैं. लाइक यू के भी कई वर्ड अल्फ़ाबेट्स हैं वोवल्स. यू. अ की साउंड दे रहा है फन. सन. यू की साउंड दे रहा है यहाँ पे क्यूट. म्यूट. ऊ की साउंड है पुश. ऊ पुश. पुल. ऊ की साउंड आ रही है यहाँ पे पुल. वीवर वैन. वीवर वैन. डब्लू वॉच. डब्लू वॉच. एक्स
क्रिसमस ट्री, एक्स, एक्स-रे। इसके अलावा एक्स जो है ज की साउंड देता है। ज कब साउंड दे रहा है ये? एग्जामिन, ज एग्जामिन। एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा में भी ये ज की साउंड दे रहा है। वाई, याक, वाई, याक। इसके अलावा हम जी, वाई जो है ई की भी साउंड देता है, लाइक जिम, मिस्ट्री, जिम, मिस्ट्री। जी, ज, जी, ज। आई होप यू लाइक दिस वीडियो। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।